हेलो फ्रेंड, अभी हम वॉशिंग मशीन की मोटर चेंज करेंगे। वाश की मोटर है ये, और ये हैवी मोटर है लेकिन अल्मुनियम में है, इसलिए ये ख़राब हो गई है। और अभी इसे निकाले हम बॉडी खोल के, क्योंकि छोटी मशीन है ये, इसकी मोटर बगैर बॉडी खोले नहीं निकल रहा था। हम मोटर निकाल के पुल्ली भी खोल लिए हम, और रबड़ भी निकाल लेते हैं। न्यू मोटर में यही रबड़ लगेगी, ये रहा। अब नई मोटर ले आए हम और इसमें फिट कर रहे हैं हम रबड़ लगा के। थोड़ा सा रबड़ भी टाइट है, साइज बाय थोड़ा सा। अब हम मोटर को डालेंगे इसके अंदर दोबारा से। न्यू मोटर लगा रहे हैं। थोड़ा दिक्कत हो रहा है क्योंकि बॉडी छोटी है ना, इस कारण दिक्कत हो रहा है लगाने और निकालने में। तो अभी हम लगा रहे हैं, टाइट कर रहे हैं नट को बढ़िया से, ताकि मोटर बढ़िया से एक ही जगह लगा रहे हैं। अब हम इसके अंदर पुल्ली फिट करेंगे। पुल्ली लगाते हुए देखिए, अब इसके अंदर हम टी से 8 नंबर की टी है, इससे टाइट कर लेंगे अच्छी तरीक़े से, ताकि वो बाद में लूजला ढीला ना हो। टाइट कर दिया। अब इसके अंदर बॉडी जो है, बॉडी के नट लगा के बॉडी को पैक कर देंगे। बॉडी को हम पैक कर रहे हैं, और जो मोटर की तार है वो कनेक्ट कर रहे हैं, जोड़ रहे मोटर की तार जोड़ दी हमने। और ये जो तार खुली पड़ी थी तो मोटर जोड़ने के लिए, इसमें पन्नी लगा के अच्छे से इसके ऊपर टेप लगा देंगे, ताकि इसके अंदर पानी पूनी नहीं जाए। तो पानी जाने से क्या होता है, शॉर्ट सर्किट हो सकता है, या तो बॉडी में करंट आएगा। इसलिए हम इसे अच्छी तरीक़े से पन्नी लगा के इसे बंद कर देंगे। इस पे भी, जॉइंट पे भी टेप लगा देंगे सारे में, तीनों तार को इकट्ठे करके बढ़िया से। ये हो गया, और मोटर चलता हुआ देखिए बढ़िया से हम वॉशिंग मशीन मोटर लगा दिए, और ये चलने के लिए तैयार है।